Yes, a very good morning to all of you. Chaliye, let us continue with the MCQs of linear equation. I think one or two MCQs are left from that very chapter. Then we will start with the MCQs of trigonometry. Question number 10th, we were discussing 10th MCQ. It is sum of the digits of a two-digit number is 9. Sum of the digits of a two-digit number is 9. If 27 is added to it, pehle to digits ka sum hume diya hua hai 9. Sum of digits is 9. Let me write down options first. Sum of the digits of a two-digit number is 9. If 27 is added to it, the digits of the numbers, they get reversed. If 27 added to it, digits get reversed. Find the number. देखो आपको वन बाय वन इसको फिर से मैं बता रही हूँ कि इसमें आपको कोई लीनियर इक्वेशन बनाने की जरूरत नहीं है. यू चेक इट रैंडमली एंड अकॉर्डिंगली यू विल ऑब्टेन द आंसर. जैसे ये 45 है, ठीक है, सम तो दोनों डिजिट्स का 9 है, पर जब हम इसमें 27 ऐड करेंगे इट विल नॉट कम आउट 54. वी वॉन्ट दैट नंबर शुड बी लाइक दिस, दैट व्हेन 27 इज एडेड टू दैट नंबर द डिजिट्स गेट रिवर्स्ड. दैट मीन्स 45 शुड बिकम 54, but it is not happening in this case. Second, no doubt the sum of the digit is 9, but when I add 27 to it, digits are not reversing, right? चलिए तो यहाँ पे add करें अगर 90, तो यहाँ add करो आप. Sum of the digits is 9 and when we add 27 to the number, the digit get reversed. That means 36, it is becoming 63, right? See the next question. Question number 11. Eleventh question is, system of equations, this and this is inconsistent. Px plus y is equal to 1 and 2k minus 1 into x plus k minus 1 into y is equal to 2k plus 1 is equal to 2k plus 1. This system is inconsistent. Inconsistent system of equation, and we want to see that for what value of k this system will be inconsistent. For what value of k the system of equations, given system of equation, will inconsistent. Now what is the meaning of inconsistent, Dilpreet Singh? Inconsistent ka matlab kya hota hai? बेटे पेरेंट्स तो सिर्फ आपको स्कूल भेज सकते हैं, आपकी फीस पे कर सकते हैं, पढ़ना तो आपको खुद है ना. इतने दिन से हम ये वाले पूरे चैप्टर के कॉन्सेप्ट रिवाइज कर लिए, अभी तक हमें ये नहीं पता चला कि इनकंसिस्टेंट का मीनिंग क्या होता है. क्या होता है सिमरप्रीत इनकंसिस्टेंट का मीनिंग? इनकंसिस्टेंट का मीनिंग बताओ केशव रिक्की. मीनिंग ही नहीं पता तो फिर पेपर कैसे करने हैं? रेशो वाला मीनिंग बता दो. हाँ, नॉट इक्वल्स टू बी वन ओपन बी. शाबाश,
इनकंसिस्टेंट मीन सोल्यूशन डजंट एग्जिस्ट, बताया तो था कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंट वर्ड वहां पे जाएगा जहां पे सोल्यूशन एग्जिस्ट करता है, एंड इनकंसिस्टेंट वर्ड विल डील वेयर सोल्यूशन डज नॉट एग्जिस्ट। इतनी सी बात हमें नहीं आती। एंड सोल्यूशन डजंट एग्जिस्ट में कोफिशिएंट्स के बीच में रिलेशन क्या होता है, ए वन अपॉन ए टू इक्वल टू बी वन अपॉन बी टू इज नॉट इक्वल टू सी वन अपॉन सी। हमें k की वैल्यू निकालनी है, सो दिस इज 2k माइनस 1, सॉरी 3 ओवर 2k माइनस 1 a1 अपॉन a2 b1 अपॉन b2, यहीं से बस सॉल्व होगा 3 इनटू k माइनस 1 2k माइनस 1, दिस इज 3k माइनस 3 2k माइनस 1, k वाली टर्म्स को कंबाइन कर लो, 3k माइनस 2k इज इक्वल टू माइनस 1 प्लस 3, k इज वैल्यू कम्स आउट टू बी 2, so this is the value of k, right? Let us do the next one. If the system of the equation equations 2x plus 3y equal to 7 and 2ax plus a plus b into y is equal to 28. This system of equation is having infinitely many solution, then which option will go, so that this system is having infinitely many solutions. So Dilpreet, let me know what is the condition for infinitely many solutions. A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 is equal to C1 upon C2. That means all the ratios, they are to be equal. Right? So let us see. This is 2 over 2A, 3 over A plus B, 7 over 28. Let us take up the first two. 2A plus 2B is equal to 6A. Minus 4a minus 2b, 2a is equal to b. इसके लिए आप देखोगे ये दोनों भी इक्वल ही हो जाएंगे। हाँ, किसकी वैल्यू निकालो, वैल्यू निकाल के पुट कर लो, वो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। आप इन इक्वेशंस को सॉल्व करके वैल्यूज निकाल लो, दैट हार्डली मैटर्स। ठीक है, इट्स अप टू यू कि आप किस तरह से अपने टाइम को यूटिलाइज करते हो। So you are having b is equal to 2a. So which option? A option is the correct one, right? So this is all about with this chapter's MCQs. Let us move towards the next chapter. Trigonometry ke MCQs karte. Question number first. Secant A, its value is 5 by 4. Then, secant A's value is 5 by 4. Then, what will be the value of sine A? See, this is A, B, C. अब ऐसे तो हम K की फॉर्म में लेट करते हैं रेशियो की टर्म में, बट यहाँ पे कोई जरूरी नहीं है कि हम K की फॉर्म में लेट करें, बिकॉज वी आर हैविंग द यू कैन से एमसीक्यू टाइप, सो वी कैन जस्ट राइट इट। सेकंड किसका रेसिप्रोकल है, कोस का। कोस का फॉर्मूला बेस ओवर हाइपोटेन्यूज, सो सेकंड का फॉर्मूला हाइपोटेन्यूज ओवर बेस। सो दिस इज 4, हाइपोटेन्यूज इज 5 एंड बेस इज 4.
दिस इज 25 माइनस 16 स्क्वायर रूट ऑफ 9 दिस वी कम्स आउट टू बी 3 वी वांट टू हैव साइन ए साइन ए फॉर्मूला इज परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेन्यूज एंड दैट विल बी 3 अपॉन 5 सो वी विल गो विद विद व्हिच ऑप्शन सी ऑप्शन सो द करेक्ट ऑप्शन इज सी सेकेंड वैल्यू ऑफ cos 45 ओवर secant 30 प्लस को secant 30 cos 45 ओवर secant 30 प्लस को secant 30 3 प्लस 2 रूट 3 ओवर 2 3 माइनस रूट 3 ओवर 4 रूट 2 एंड 3 प्लस रूट 3 ओवर 4 रूट 3 and 7 plus root 3 over 2. What should be the value of this we want to know? You know, yahan pe hume values put karke dekhni padengi. We are having cos 45, 1 by root 2. 2. Secant 30 is the reciprocal of cos 30. Cos 30 is root 3 by 2. So secant 30, 2 by root 3. So secant 30 is reciprocal of sine 30. What is sine 30? 1 by 2. So cosecant 30 will be 2. Niche LCM le lo. This is 2 plus 2 root 3 over root 3. This is the sign of division. I'm going to change it to multiplication. Things get reciprocal. Root 3 over 2 plus 2 root 3. So what we need to do here? We will do रैशनलाइजेशन क्योंकि डिनोमिनेटर में हमारे किसी भी ऑप्शन में रूट नहीं है सो वी हैव टू अप्लाई द कॉन्सेप्ट ऑफ रैशनलाइजेशन देख लो वैल्यू सारी ठीक पुट करी है ना हमने चलिए सो दिस इज रूट थ्री ओवर रूट टू इंटू टू माइनस टू रूट थ्री टू प्लस टू रूट थ्री इंटू टू माइनस टू रूट थ्री This becomes root 3 into 2 minus 2 root 3 over root 2. This is a square minus b square. Well, so this is root 3, 2 minus 2 root 3, root 2 into minus 8. Again, root 2 is in the denominator. Let us do rationalization once again. Root 2 over root 2. This will become 2 minus 16. Root 6, 2 minus 2 root. Hanji? Dusri bari? Ek, kyunki humare paas niche 2 root 2 hai. Dekh lete. Ye hai humare paas. 2 common le lo upar se. Aur root 3 ko andar bhej do. क्योंकि देखो हमने अपने एमसीक्यूज के अकॉर्डिंगली अपने आंसर की सेटिंग करनी है जैसे कि हमारे पास मैं रूट टू से रैशनलाइज कर रही थी बट अभी स्टूडेंट्स ने नोटिस किया कि डिनोमिनेटर में रूट टू हो सकता है तो लेट अस ड्रॉप दिस आइडिया दैट वी विल अगेन रैशनलाइजेशन रैशनलाइजिंग जस्ट टू ड्रॉप दिस रूट टू नो सो व्हाट टू डू इस रूट थ्री को अंदर ले जाओ टू को बाहर कॉमन ले लो रूट थ्री टू बाहर आ गया रूट थ्री इंटू रूट थ्री थ्री This will become minus 8 into root 2. So what it becomes? 2 fours are. Minus common le lo. Minus 3, 3 root 3 over minus 4 root 2. Cancel. So we will go with, B option. Ab dekho calculations yahan tak bhi ruk sakti thi. Calculation mein root 2 ke saath rationalization bhi ho sakti thi. So I'm telling you the concept of the question will remain the same. But till which end you will stop the calculation, your MCQ's option will tell you. Okay? So options are guiding us that root 2 should be there in the denominator. Then accordingly, we reached at B step. Let us do the next. Question number third. Tan square theta
प्लस कॉट स्क्वायर थीटा इज ऑप्शन वन, सेकेंट स्क्वायर थीटा प्लस कोसेकेंट स्क्वायर थीटा ऑप्शन बी, सेकेंट स्क्वायर थीटा प्लस कोसेकेंट स्क्वायर थीटा माइनस वन ऑप्शन सी, सेकेंट स्क्वायर थीटा प्लस कोसेकेंट स्क्वायर थीटा माइनस टू ऑप्शन डी, सेकेंट स्क्वायर थीटा प्लस कोसेकेंट स्क्वायर थीटा माइनस थ्री। देखो जो भी हमारा एक्सप्रेशन है उसको हम सीकेंट एंड कोसेकेंट में चेंज करेंगे अकॉर्डिंग टू द ऑप्शंस ऑफ एमसीक्यूज। सो लेट अस कंसीडर टैन स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा। टैन स्क्वायर थीटा की वैल्यू क्या होती है? सेकेंट स्क्वायर थीटा माइनस वन। ठीक है, अगर हम आइडेंटिटी यूज करें सेकेंट स्क्वायर थीटा प्लस टैन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू वन, देन टैन स्क्वायर थीटा इज सेकेंट स्क्वायर थीटा माइनस वन। सिमिलरली कॉट स्क्वायर थीटा इज कोसेकेंट स्क्वायर थीटा माइनस वन यूजिंग द आइडेंटिटी। ओपन द ब्रैकेट, दिस विल बी सेकेंट स्क्वायर थीटा प्लस कोसेकेंट स्क्वायर थीटा माइनस माइनस प्लस माइनस टू। सो विल गो विद विच ऑप्शन? सी ऑप्शन। नेक्स्ट, नेक्स्ट इज secant a into 1 minus sin a into secant a plus tan a, its value is 3 4 5 or 9, 3 4 5 9। बेटे देखो हमें सब कुछ हमारे पास कैंसिल होना चाहिए, वी नीड द आंसर इन फॉर्म ऑफ न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल नंबर। तो हमें सब कुछ ट्रिग्नोमेट्री का जो है वो टर्म को कैंसिल करना है। वैसे तो हम साइन कॉस में चेंज करते हैं हमें पता है, बट लेट अस सी कि अगर कुछ और हम अप्लाई कर सके। सेकेंट ए को अंदर ले दो, दिस बिकम सेकेंट ए माइनस सेकेंट ए इनटू साइन ए। साथ वाली ब्रैकेट ऐसे रहने दो, सेकेंट ए प्लस टेन। Now this is secant a, यहाँ पे चेंज करो वन ओवर cos a में, cos a sin a, this is secant a plus tan a, so you will be having secant a minus tan a into secant a plus tan a, this is secant square a। इसका आंसर वन होगा, ऑप्शन में गलती लिखी हुई है। सेकेंट स्क्वायर ए माइनस टेन स्क्वायर ए, किसी एक ऑप्शन को वन बोल, आंसर इज वन बिकॉज द आइडेंटिटी सेकेंट स्क्वायर ए माइनस टेन स्क्वायर ए इज वन। सो विल गो ऑप्शन बी। देखो कुछ नहीं करना, अगर न्यूमेरिकल वैल्यू में आंसर है तो नेचुरली कहीं ना कहीं कुछ आइडेंटिटी जो है वो यूज होगी, दैट आई एम यूजिंग राइट। नेक्स्ट, if root 3 into tan theta is equal to sin theta, root 3 into tan theta is equal to sin theta, then value of sin square theta minus cos theta is, value of sin square theta minus cos square theta is minus 1, 1 by 3, 2, both here. सबसे पहले ये जो इक्वेशन हमें दी हुई है, we will solve this equation and we will get the value of theta. Whatever is the given equation, I'm going to solve it to get the value of theta. So let us see. This is root 3 sin theta over cos theta minus sin theta इक्वल टू जीरो। यहां से साइन थीटा आपने कॉमन लिया, अंदर बचा रूट थ्री अपॉन कॉस थीटा माइनस वन इक्वल टू जीरो।
टू ब्रैकेट प्रोडक्ट इज जीरो, सो इसका मतलब आइदर द फर्स्ट इज जीरो और द सेकंड इज जीरो. सो आई एम फर्स्टली टेकिंग साइन थीटा टू बी जीरो. साइन थीटा की वैल्यू जीरो हो तो थीटा कितना होता है? जीरो. साइन थीटा जीरो पे होता है जीरो, सो थीटा इक्वल टू जीरो. रूट थ्री ओवर कॉस थीटा माइनस वन इक्वल टू जीरो. सो रूट थ्री माइनस कॉस थीटा इक्वल टू जीरो. कॉस थीटा रूट थ्री. हमें चाहिए, हाँ एक थीटा की दो वैल्यूज चाहिए. कॉस थीटा तो रूट थ्री. हाँ हाँ दो आंसर्स, बोथ ऑप्शन ए एंड बी हो सकते हैं. वही मैं देख रही थी कि थीटा, अच्छा यहाँ से हम साइन थीटा की वैल्यू निकाल लेंगे फिर अकॉर्डिंगली. अगर हम देखें थीटा इक्वल टू जीरो के अकॉर्डिंगली, देन व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ साइन स्क्वायर थीटा माइनस कॉस थीटा? दिस इज जीरो माइनस वन, दिस इज ऑप्शन ए. ठीक है, अगर हम कॉस थीटा इक्वल टू रूट थ्री लेके चले तो व्हाट इज साइन थीटा? कॉस थीटा की वैल्यू अगर किसी ट्राइंगल में, दिस इज एक मिनट, पर यहां पे कुछ मिस्टेक है. जस्ट ए मिनट वेट, लेट मी थिंक. या तो कुछ स्टेटमेंट मैंने गलत उठाई. आंसर वो थे एंड बी. चलो यू कैन गो ऑप्शन ए बिकॉज कॉस थीटा रूट थ्री, दिस इज नॉट पॉसिबल. कॉस कांट एक्सीड वन. कॉस की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो वन वन. नेक्स्ट, इफ टैन ए इज इक्वल टू थ्री बाय फोर, टैन ए इज इक्वल टू थ्री बाय फोर. लेट मी राइट द ऑप्शन फर्स्ट. Then sin A into cos A. Then what will be the value of sin A into cos A? देखो जरा ध्यान से. Tan A is 3 by 4. Tan is perpendicular over base. And from here, हाँ जी दिल ब्रिज उठ जाइए, सिर दर्द हो रहा है, फिर मत आते आप. This is 5. मास्क की वेयर कर लो अच्छे से. So ये 5 हो गया. हम निकालना चाहते हैं साइन ए इंटू कॉस ए. साइन ए इज परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेन्यूज, कॉस ए इज base over hypotenuse, 12 by 25. So we'll go with option C. Next. If sin theta minus cos theta is equal to zero, then sine raised to 4 theta minus cos raised to 4 theta is. यहां से देखो sine theta equal to cos theta आ जाएगा. When sine theta minus cos theta equal to 0, from there you are having sine theta is equal to cos theta. Sine theta over cos theta equal to 1. That means tan theta is equal to 1. That means theta is equal to 45 degree. 45 पे साइन की वैल्यू भी 1 बाय रूट 2, कॉस की वैल्यू भी 1 बाय रूट 2. 1 बाय रूट 2 की पावर 4 माइनस 1 बाय रूट 2 की पावर 4 गेट कैंसिल्ड.
फिर कोई यहाँ पे मिस्टेक हुई है लिखने में या ऑप्शन लिखने में? हाँ, थीटा, टैन थीटा की वैल्यू 1 होती है, थीटा इक्वल टू 45 है। थीटा 45 पे सेम है। हाँ, आंसर 0 आएगा, ऑप्शन लिखने में कहीं गड़बड़ हुई है। चलो अकॉर्डिंगली हम इसको कर देते हैं डी। तो फिर क्या हुआ इसमें? आप लोगों ने बहुत गड़बड़ करनी है लिखने में। इट इज जस्ट अ रिटन मिस्टेक, यू कैन से। चलिए नेक्स्ट करो फिर। अब फाइंड द वैल्यू ऑफ 4 ओवर tan square 60 plus 1 over cos square 30 minus 2 over 2 into sin square 45 degree over cos sin square 60 plus cos square 45. पुट करो वैल्यूज, देखो क्या आंसर आ रहा है। tan 60 इज रूट 3, tan स्क्वायर 60 बन जाएगा 3, cos 30 इज, व्हाट इज cos 30? साइन 30, साइन 30 1 बाय 2, कॉस 30 उसका उल्टा रूट 3 बाय 2, दिस विल बिकम स्क्वायर रूट 3 बाय 2 का स्क्वायर 3 बाय 4, दैट विल बिकम 4 बाय 3 डूइंग रेसिप्रोकल, एंड साइन स्क्वायर 45 दिस इज 1 बाय 2, साइन स्क्वायर 60 अगेन 3 बाय 4 एंड कॉस स्क्वायर 45 1 बाय 2, सॉल्व इट एंड यू विल गेट द आंसर टू बी 4 बाय 3, डी ऑप्शन is the correct option. Let us do the next. X tan square 60 plus 3 sin square 60 minus 3 by 4 into tan square 30, this equation equal to 6, then value of x is 2 by 3, 4 by 3, 7 by 3, 1 by 5. सॉल्व करते हैं इक्वेशन को। टैन स्क्वायर 60, टैन स्क्वायर 60 दैट मींस रूट 3, 3 आ जाएगा, प्लस 3 साइन स्क्वायर 60, साइन 60 इज रूट 3 बाय 2 एंड स्क्वायर हो जाएगा 3 अपॉन 4 माइनस 3 अपॉन 4, टैन स्क्वायर 30 विल बी 1 बाय 3, this will be 3x plus 9 by 4 minus 1 by 4 equal to 6, 3x plus 8 by 4 equal to 6, 3x is equal to 4, so x comes out to be 4 by 3. इन दोनों को मैंने सॉल्व कर लिया, 8 by 4 आ गया, कटिंग की 2 बना, 2 को उधर ले गए 4 बना, x comes out to be 4 by 3, so we'll go option B. Next, question number 10, 2 tan 2 theta is equal to root 3, 2 tan 2 theta is equal to root 3 यानी 10 डिग्री लिखा के 60,
then value of theta. 2 tan 2 theta is root 3, then value of theta. एक मिनट, यहाँ पे theta 2 tan theta नहीं होगा क्योंकि फिर से हाँ बाकियों की वैल्यू नहीं पता, फिर से कोई मिस्टेक है क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं ये बड़ी क्लास का क्वेश्चन बन जाता है. एक मिनट मुझे देखने दो. यहाँ पे फिर 2 नहीं होगा है ना, अगर ऐसे करें तो tan 2 theta root 3, tan theta की वैल्यू root 3, तो theta कितना होता है 60 डिग्री, तो theta 30 डिग्री. ऑप्शन भी अकॉर्डिंगली सही होगा. चेंज कर लो इसको क्योंकि आपके पास जो वैल्यू है दैट इज अप टू. भावना वांट्स टू से समथिंग. हाँ जी भावना, व्हाट डू यू वांट टू आस्क. मैम क्वेश्चन बिल्कुल सही है, हमने ना अलग अलग करके डिवाइड करना है. tan 2 थीटा इक्वल्स टू रूट 3 बाय 2, फिर उसके बाद tan 2 थीटा आ जाएगा 30 डिग्री, फिर tan थीटा आ जाएगा 15 डिग्री. नहीं tan थीटा 30 डिग्री कैसे आएगा ये बताओ मुझे. tan 2 थीटा इज रूट 3 बाय 2, वहां से tan थीटा 30 कैसे आ जाएगा. भावना tan 2 theta is root 3 by 2, then how theta is 30? मैम हम 2 को अलग डिवाइड करेंगे ना बाद में. कैसे? मैम 2 को हम सेपरेटली लेके फिर उसको बाद में डिवाइड करेंगे. ऐसे तो कभी नहीं होता कि हम 2 को अलग से लिए. हम ये कहें कि tan 2 theta की वैल्यू अगर ऐसे हमने कभी किया कि tan theta की वैल्यू अगर 1 by root 3 है, tan theta को 1 इससे ले लो, root 3 से बाद में डिवाइड कर दो. नो है ना. अदरवाइज लेट मी सी, शायद कुछ और इसमें हो. आई विल टेल यू अकॉर्डिंगली. अदरवाइज ऐसे नहीं होता जैसे आप कह रहे हो. लेट मी सी. ओके सो फ्रॉम मंडे योर एग्जाम्स आर गोइंग टू बी स्टार्टेड, सो डू योर बेस्ट एंड वेल प्रिपेयर योर सेल्फ एंड डोंट फॉरगेट टू रीड द इंस्ट्रक्शंस दैट हैव बीन इश्यूड टू यू.